आज मैं आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब, न्यूजीलैंड जैसी बड़ी बड़ी कंट्रीज के इमरजेंसी अलर्ट सिस्टम के साउंड, जो कि सुनने में काफी अजीब लगते हैं। सबसे पहले फिनलैंड। नेक्स्ट, न्यूजीलैंड ने तो अपना अलग ही तरीका अपनाया है। इसमें इनसे जितने हो सके उतने अलार्म एक साथ लगा दिए। नेक्स्ट, ग्रीस का अलर्ट सिस्टम अगर किसी सोते हुए आदमी के पास बजा दिया जाए तो वो तुरंत सावधानी की मुद्रा में आ जाएगा। नेक्स्ट, और अब जो आप सुनने वाले हो वो इमरजेंसी अलर्ट सिस्टम सऊदी अरब का है, जो कि बिल्कुल किसी मूवी के स्टार्टिंग पार्ट की तरह लगता है।